आज हम दिखाएंगे आप लोगों को जो कि एक बूस का टीवी है, जो कि उसी का अनबॉक्सिंग करेंगे और उसी को कैसे उसमें कनेक्ट वगैरह करते हैं और उसका फुल डिटेल में वीडियो में दिखाएंगे। चलो आप सबको दिखा। तो हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो हमारे पास आया है जो कि बूस का टीवी, जो कि पावर बाइट क्लाउड टीवी। तो इसी का देखो अनबॉक्सिंग करेंगे और ये रहा बॉक्स और इसका पूरा फुल वीडियो आप लोगों को दिखाएंगे, कैसे सेटअप करना है, कैसे अनबॉक्सिंग करना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा एंड तक। चलो। तो देखो दोस्तों, हम आ चुके हैं। ये देखो इसका पैकेज है और लेंगे हम कैंची। इसे कैंची से कट आउट करेंगे। तो ये रहा पैकेज। तो यहाँ से देखो कट पहले लगाएंगे, फिर इसके बाद इस साइड में ही कट लगाएंगे कैंची से। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, चैनल पे नए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए और कमेंट करना ना भूलिएगा। तो पहले देखो कट लगा रहे हैं, इसको टेप से पैकिंग किया गया है तो इसको हम कट करेंगे। तो ये देखो ऐसे करना है आप लोगों को कट। तो ये देखो बॉक्स इसका अनबॉक्सिंग हो रहा है। तो इसमें देखो, इसमें प्रीमियर वीडियो, जियो हॉटस्टार, सोनी लाइव टीवी और इसमें 100 प्लस चैनल है, जो कि इसमें स्मार्ट टीवी है। और इसको देखो, इसको निकालेंगे, इसको थोड़ा लेटाकर इसको बॉक्स को अब साइड में रखेंगे। और ये रहा देखो उसका टीवी। इसका देखो पैकेज पहले हटाएंगे और देखो कितना सॉलिड दिया है। इसको पहले थोड़ा साइड कर लें। इसका केबल लेवल देखो दिया है, यहाँ पे है। तो कितना देखो सुंदर दिया है। ये है 24 इंच का और इसी पे रख के को रखेंगे कि थोड़ा पकड़े रहेंगे तो गिरेगा नहीं। इसको अभी चालू करेंगे। तो उसमें देखो इसका आइडेंटिटी कागज़ है। थोड़ा हम बैठ जाते हैं। इसको देखो पन्नी में है, क्या क्या है इसका चीज़ है, स्टैंड वगैरह यही सब है। तो इसी को दिखाएंगे कि पहले इसका केबल निकाल कर पावर इसका ऑन करेंगे। तो वहाँ पे बोर्ड नीचे बगल में धरे हैं। देखो पावर ऑन करते हैं, देखो लाइट आ गई। अब इसको लगा रहे हैं, टीवी को ऑन करेंगे। तो देखो यहाँ में नीचे इसका कलर बढ़िया है, जो कि इसको देखो बूस का जो कि लाइटिंग कंपनी दिया है। देखो ये अभी दिखाएंगे उठाकर थोड़ा सा। अभी पावर नहीं आ रहा है। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, कमेंट करना ना भूलिएगा। और इसमें क्या क्या आप लोग चला सकते हैं, क्या क्या नहीं, सभी जानकारी देंगे। तो थोड़ा लाइट हम कट कर दिए, फिर इसको देखो ऑन करेंगे रिमोट कंट्रोल से। अभी देखो ऑन होगा। ये देखो इसका कागज़ है, कोई वारंटी वे गारंटी का कागज़ है। और वो बगल में देखो ये सब कागज़ है। और ये देखो स्टैंड है, 2 स्टैंड है, साइड साइड में लगेगा। और रिमोट में पहले चेक करते हैं कि बैटरी है कि नहीं।
बैटरी है। देखो इसमें अब देखो वहाँ पे बूस्ट जल रहा है, टीवी में लिखा है, देखो आ गया बूस्ट। और थोड़ा देखो उसमें क्या लिखा है हमको समझ नहीं आ रहा है। देखो क्लाउड टीवी लाइव। देखो इसका आ गया होम पेज। इसमें पहले नेटवर्क पकड़ाना पड़ेगा वाईफाई से। तो अभी देखो इसमें दिया है आज तक न्यूज़, न्यूज़ इंडिया, बहुत सारा इसमें स्मार्ट जो कि चैनल दिया गया है। और इसमें देखो वाईफाई का जो कि ऑप्शन है, तो इसे हम ऐड नेटवर्क करेंगे तो इसमें पासवर्ड डालेंगे अपना फ़ोन का, जो कि हम पासवर्ड वाईफाई नहीं हॉटस्पॉट का जो कि पासवर्ड डालें उसी को इसमें नाएंगे। तो देखो यहाँ पे पासवर्ड ऐड करने के लिए कह रहा है। तो मेरा देखो कनेक्टेड आंसू जी जो कि हॉटस्पॉट का जो कि नेटवर्क आया है, तो उसमें पासवर्ड मांग रहा है तो वही डाल रहे हैं। और आप लोगों को बूस्ट का टीवी कैसा लगा कमेंट करके हमें आप लोग बताइए और इसका फीडबैक दीजिए। और मेरी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, चैनल पे नया है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऊपर प्रेस कीजिए, कमेंट करना ना भूलिएगा। और इसको देखो हम कनेक्ट कर रहे हैं, पहली बार हम टीवी का अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, इसीलिए हमसे देखो थोड़ा कम हो रहा है। तो अच्छा कोशिश करेंगे कि और कुछ और अनबॉक्सिंग का वीडियो आएगा तो उसको प्रॉपर तरीके से अच्छे से बारीकी से बना के आप लोगों को वीडियो देंगे। और इसमें देखो पासपोर्ट एक एक चुन के रिमोट से डालना पड़ता है, इसीलिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा आप लोगों को। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। देखो अभी तो कनेक्ट कर रहे हैं रिमोट से। और देखो एक हाथ से हम पकड़े हैं कि टीवी गिरेगा तो टूटे फाटेगा नहीं, इसलिए हम दाहिने हाथ से पकड़े हैं लेफ्ट रिमोट से, जो कि इसको ऐड कर रहे हैं। देखो जल्दी हो ही नहीं रहा है। और इसका पैकिंग वगैरह बहुत मस्त किया है। अभी इसका जो फिट हो मतलब जहाँ पे लगाएंगे उसका भी वीडियो आप लोगों को दिखाएंगे। जल्दी से देखो कनेक्ट ही नहीं हो रहा है। इसका अगर कनेक्टेड होगा तो प्रॉपर तरीके से अच्छे से वीडियो बनाएंगे तो आप लोगों को वही दिखाएंगे। तो देखो जल्दी हमसे कनेक्ट नहीं हो रहा है, देखो हो गया। और इसको देखो अब यूट्यूब को आप लोगों को जो जो एप्लीकेशन आप लोगों को यूज करना है उसको अनइंस्टॉल करना है। तो हम देखो यूट्यूब अनइंस्टॉल कर दिए और इस पे देखो होम पेज पे यूट्यूब के आ गए हैं। थोड़ा देखो कितना सारा एप्लीकेशन जो कि स्मार्ट दिया है इसमें। और इसमें कैसे आप लोगों को ईमेल लॉगिन करना है कैसे नहीं, सारा प्रोसेस आप लोगों को हम टीवी में बताएंगे। तो आप लोग ब्लॉग नहीं वीडियो पसंद है तो एक लाइक कीजिए, चैनल पे नए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक।